only switch on your mics. Optics. What is optics? Can somebody tell me what is optics? The branch of physics which deal with kya study karte hain optics mein? Light. So we are going to study light. So how light propagate, what are the nature of light, what are the effects that light show, and how we can use this light for different applications. That's what we are going to learn. So in this particular topic, we will be discussing about geometrical optics. After that, we are going to talk about interference, diffraction of light, polarization, and laser. I will be discussing about geometrical optics, interference, polarization, and laser. And Lokhande sir will be discussing about diffraction, fiber optics. And the last topic that you have, which is not related to optics, is renewable energy. So this particular topic also will be discussed by Lokhande sir. So let's look at what this optics is all about. Can somebody tell me how light propagates? In straight path. In a straight path. Okay, again, what is the nature of light? Is it a particle or a wave? Wave. The wave. आपको नहीं लगता है कि ये दोनों स्टेटमेंट जो है वो कॉन्ट्राडिक्टरी है एक दूसरे के साथ? अगर वेव है मेरी तो वेव एक डायरेक्शन में ट्रेवल कर सकती है क्या? अगर मैं बोल रहा हूँ तो सिर्फ एक ही डायरेक्शन में जा रहा है क्या? वो माइक की तरफ ही जा रहा है क्या? साउंड मेरे बाजू में बैठा है उसको सुनाई नहीं देगा क्या? या फिर आपके माइक से जो कुछ आवाज आ रही है वो सिर्फ आपके कानों तक ही जा रही है क्या? आजू बाजू में आपके घर में जो कोई आदमी बैठे है, जो कोई पर्सन है, उनके कानों में नहीं जा रही है वो साउंड? ऐसा हो रहा है क्या? ये जा रहा है. तो साउंड वेव अगर है तो वेव तो अगर मैं देखूंगा तो वेव ट्रेवल्स इन ऑल द डायरेक्शन. और यहाँ पे आप बोल रहे हो कि लाइट ट्रेवल्स इन अ स्ट्रेट लाइन. सो डजंट इट कॉन्ट्रडिक्ट इटसेल्फ? है क्या एक्चुअली करेक्ट क्या है? इट्स समथिंग लाइक दिस. इफ आई एम कंसिडरिंग ओनली अ सिंगल वेव मूव्स इन अ स्ट्रेट लाइन डायरेक्शन. फॉर एग्जाम्पल, इफ आई हैव दिस लेट्स से लाइट सोर्स विच इज एमिटिंग वेव्स. So it will be emitting waves in this direction, it will be emitting waves in this direction, it will be emitting waves in this direction, all the possible directions. Barabar hai? This is a light, lamp hai mere paas. If I switch on the lamp, har ek direction mein waves jayengi, magar wahan pe bahut sari waves hongi. There are almost infinite numbers of waves. Some of the waves may be going in this direction, some of the wave may be going in this direction, some of the wave may be going in this direction. Some of the wave may be going in this direction and so on and so forth. So, एक particular direction में अगर मैं देखूंगा, अगर I am going to look in this particular direction, there will be many waves coming in this direction. Am I right? Basically, ये contradict नहीं कर रहे हैं अपने आप से. अगर मैं एक single wave अगर consider कर रहा हूँ तो भी एक ही direction में travel करती है और इसीलिए हम बोलते हैं कि light travels in a straight line path. But if I have multiple waves, then those waves can travel in multiple directions. And because of that, if I switch on the light, whole room will be illuminated. Not only the light will come to you, it will go everywhere. So suppose I'm considering a source of light and I'm looking at this particular direction only. I'm looking at the waves coming at this particular direction only, in this direction. So I switch on the light and I'm only concerned about the waves coming from that particular light towards me, right? Which one is easier? Whether representing the wave something like this or representing the light coming something like this, which one is easier? कौन सा less complex है? Number one ज्यादा complex है या number two ज्यादा complex है? कौन सा ज्यादा complex है? Number one ज्यादा complex है. So because of that, what we are going to do? We are going to represent the waves coming in one particular direction by using a straight line, and we are going to call this particular straight line ray. So instead of wave, what we are going to do, we are going to represent a light by a single line. So whenever I represent a ray something like this, it is understood that okay, it is a wave something like this. For simplicity, just to make the thing simpler, I have represented it by a straight line. What a ray is? Ray is basically one or many waves coming in direction of ray. So a ray is basically a group of one or many waves coming in the direction of that particular ray. Now suppose if I represent something like this, I have this particular ray, I have this particular ray,
and I have this particular thing. What does this represent? Basically, it is representing that a light waves, a group of light waves, a group of light waves ho gaya, a another group of light waves ho gaya, a another group of light waves ho gaya, which are coming from left to right in this particular direction. Right? Now, let me ask you one question. If I call it as ray 1, ray 2, and ray 3, whether all these ray 1, 2, 3 have the same frequency? Okay. If the source is same, then all the waves will have the same frequency. But explicitly, आपको मैंने कुछ नहीं बताया है, सिर्फ इतना ही बताया है कि मेरे पास तीन rays है, which are parallel to each other. Whether they will have the same frequency, same wavelength, same amplitude? कैसे information पता चल रही है? No, sir. Okay. So, important thing to remember, ray does not on its own gives you information of wave. Wave का information क्या होगा? अगर particle है मेरा, तो particle में particle को अगर मुझे describe करना है, तो मैं किस word क्या use करके उसको describe कर सकता हूँ? उसका mass, उसका size, right? और अगर मेरे पास wave है, तो उसको describe करने के लिए मुझे क्या लगेगा? उसका wavelength, उसका frequency, उसका amplitude. Ray अगर मैं use कर रहा हूँ, तो उसके मुझे पता नहीं चल रहा है कि वो wave कौन सा है, उसका frequency क्या है, उसका wavelength क्या है, उसका amplitude क्या है. ये चीज आपको ध्यान में रखनी है. इट कुड सो हैपन दैट दिस रे 1, रे 2, रे 3, दे कुड हैव सेम फ्रीक्वेंसी और दे कुड हैव डिफरेंट फ्रीक्वेंसी. इफ दे आर कमिंग फ्रॉम द सेम सोर्स, देन दे माइट हैव द सेम फ्रीक्वेंसी. इफ दे आर कमिंग फ्रॉम द डिफरेंट प्लेस, दे माइट हैव द डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज. आई एम यूजिंग माइट, डेलिबरेटली आई एम यूजिंग माइट, बिकॉज ऐसा जरूरी नहीं है कि एक ही सोर्स से अगर कोई लाइट रेज आ रहे हैं तो वो सेम फ्रीक्वेंसी के होंगे. अगर मेरे पास ये लैंप है, इसमें से बहुत सारे रेज बाहर आ रहे हैं, विल दे हैव द सेम फ्रीक्वेंसी एंड वेवलेंथ? आपके आजू बाजू में देखिए, आपके रूम में लैंप लगा होगा, लैंप से बहुत सारे रेज आ रहे हैं, कलर क्या है उसका? व्हाइट. व्हाइट कलर मतलब क्या? व्हाइट कलर मतलब अलग अलग कलर, सब कलर एक साथ अगर मैं मिक्स करूंगा तो वो व्हाइट कलर मिल जाता है. तो इसका मतलब क्या है कि वो सब एक कलर के नहीं है, अलग अलग कलर के वेव्स आ रहे हैं. सो द फ्रॉम योर ट्यूब लाइट or your lamp, whatever rays that are coming, they are not monochromatic. So they may be different. Instead of this lamp, if I have, let's say, laser source, that time they will be having the same frequency and wavelength. Just let me quickly revise about the wave so that you will understand it in better way. Now suppose I have something like this. This is a wave. Konsa wave hai ye? Is it a longitudinal wave or sinusoidal transverse wave? It's a transverse wave. Transverse wave ka matlab kya hota hai? If the vibrations are perpendicular to the direction of propagation, then the wave is called as transverse wave. Dusra hota hai longitudinal wave. Longitudinal wave usme kya hota hai? Direction of propagation and vibration vibration of particle is parallel to each other. Parallel to each other. Okay. So this is perpendicular hai, to ye kya hai? Transverse wave hai. नाउ वेव्स के प्रॉपर्टीज क्या होती है? वेव्स के प्रॉपर्टीज डिसाइड किए जाते हैं दो चीजों से. फर्स्ट उसका फ्रीक्वेंसी और दूसरा उसका वेवलेंथ. कैन समबडी टेल मी व्हाट इज वेवलेंथ? यहाँ पे देखो, वेव यहाँ से शुरू हो गई मेरी, यहाँ पे एम्पलीट्यूड कितना था? एम्पलीट्यूड का मतलब है उसका इंटेंसिटी कितना है. तो यहाँ पे जीरो है और यहाँ पे मैक्सिमम है. तो इस पॉइंट पे मेरा एम्पलीट्यूड जीरो था, राइट? और वो किस डायरेक्शन में जाने वाली थी? इन दिस डायरेक्शन, राइट? यहाँ पे देखो, यहाँ पे एम्पलीट्यूड कितना है? मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है. और वो किस डायरेक्शन में जाने वाली है? उसका एम्पलीट्यूड क्या होने वाला है? बढ़ने वाला है या कम होने वाला है? कम होने वाला है. हाँ, इसके बाद ये कम होने वाला है. यहाँ पे एम्पलीट्यूड कितना है? जीरो. जीरो. मगर वो क्या होने वाला है? बढ़ने वाला है क्या वहां से फिर से? या कम होने? हाँ, कम होने वाला है, राइट? यहाँ पे क्या है? एम्पलीट्यूड क्या है? निगेटिव मैक्सिमम मतलब मिनिमम है. निगेटिव मैक्सिमम मतलब मिनिमम हो गया ना. और क्या होने वाला है वो एम्पलीट्यूड? बढ़ने वाला है या कम होने वाला है फिर से आगे जाके? बढ़ने वाला है. बढ़ने वाला है. यहाँ पे क्या है? जीरो. जीरो. और क्या होने वाला है एम्पलीट्यूड? फिर से बढ़ने वाला है. इफ आई एम लुकिंग एट दिस पॉइंट ए, लेट मी कॉल इट एज पॉइंट ए एंड पॉइंट बी, are they identical points on a wave? यहाँ पे देखो, point at point A amplitude is zero and it is going to increase. At point B the amplitude is zero and it is going to increase. So they are identical, isn't it?
कौन से है ए एंड बी. तो स्पेशल डिस्टेंस बिटवीन टू आइडेंटिकल पॉइंट, एडजेसेंट आइडेंटिकल पॉइंट. एडजेसेंट का मतलब क्या है, पास पास वाले. यहाँ पे एडजेसेंट आइडेंटिकल पॉइंट कौन से है, यहाँ पे थर्ड पॉइंट सी है. ये सी पॉइंट क्या हो रहा है यहाँ पे भी, एम्पलीट्यूड कितना है, जीरो. और एम्पलीट्यूड क्या होने वाला है, बढ़ने वाला है या कम होने वाला है, बढ़ने वाला है. एम्पलीट्यूड बढ़ने वाला है, राइट. तो वो ए की तरह ही है, आइडेंटिकल टू पॉइंट ए है, सी भी. तो ए बी एंड सी दीज आर आइडेंटिकल पॉइंट, राइट. मगर एडजेसेंट आइडेंटिकल पॉइंट कौन से है, ए बी और सी में. हाँ, ए एंड बी और सी एंड सी, बी एंड सी. ए एंड सी आइडेंटिकल एडजेसेंट है क्या? नहीं सर. तो इफ आई कंसीडर टू आइडेंटिकल पॉइंट्स ऑन अ वेव, अगर वेव पे मैंने दो एडजेसेंट आइडेंटिकल पॉइंट कंसीडर किए, दैट कुड बी आइदर ए एंड बी और इट कुड बी बी एंड सी, राइट. तो इसमें डिस्टेंस कितना है, लेंथ में डिस्टेंस कितना है, दैट पर्टिकुलर पॉइंट इज नोन एज क्या बोलते हैं उसको, वेवलेंथ. वेवलेंथ. तो वेवलेंथ इज डिफाइंड एज सेपरेशन बिटवीन टू एडजेसेंट आइडेंटिकल पॉइंट्स ऑन अ वेव. नाउ अगेन आई एम कमिंग बैक टू दिस पर्टिकुलर वेव. अभी मुझे बताओ, यहाँ पे ए बी सी लिखा हुआ है, यहाँ पे दिस पॉइंट इज डी, whether A and D are identical. Identical है क्या? A में भी amplitude zero है, D में भी amplitude zero है, but A में amplitude बढ़ने वाला है, D में क्या होने वाला है amplitude? घटने वाला है. कम होने वाला है. So these are not identical. So not only in magnitude, उसका magnitude कितना है उतना ही नहीं, वो बढ़ने वाला है या कम होने वाला है वो भी हमें पता होना चाहिए, right? Similarly यहाँ पे देखो, this point and this point are they identical, dikh raha hai point, let me call it as a prime and yahan pe b prime, a prime and b prime they are identical hai kya? No sir. No sir, not identical. Let me redraw a wave so that it will be clear to you. Now this particular point and this particular point, this is point a and this is point b, are they identical? No, A point में क्या होने वाला है, एम्पलीट्यूड दोनों का सेम है, जितना चाहिए उतना ही दोनों का एम्पलीट्यूड है, मगर A के बाद एम्पलीट्यूड बढ़ने वाला है, B के बाद एम्पलीट्यूड कम होने वाला है. So they are not identical. A and C, are they identical? Yes, sir. Yes, क्योंकि उसका एम्पलीट्यूड भी उतना है और वो बढ़ने वाला है, राइट. सो नॉट ओनली फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट, अगर मैं डिस्टेंस मेजर करूंगा तो उसको वेवलेंथ कहते हैं. Even if I measure it from this point A and this point C, whatever distance that will be there, it is also known as wavelength. And wavelength is represented by this symbol lambda. Now, यहाँ पे मैं दो तीन waves निकलता हूँ. तो एक white वाला जो है उसको number one बोल रहा हूँ. White color में जो है that is number one. Green color वाला जो wave है it is number two. And blue color वाला जो है it is wave number three. आर वेव नंबर वन एंड वेव नंबर टू हैव द सेम वेवलेंथ? व्हाइट और ग्रीन का वेवलेंथ सेम है क्या? देखो यहाँ पे देखो ना, व्हाइट का वेवलेंथ कितना है यहां से लेके यहां तक, दिस डिस्टेंस. ग्रीन का कितना है वेवलेंथ? ग्रीन का वेवलेंथ है यहां से लेके यहां तक. इज इट सेम, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस सेम है क्या? नहीं. व्हाट अबाउट व्हाइट एंड ब्लू? इन दिस वे यू कैन फाइंड आउट वट इज द वेवलेंथ एंड वेदर द वेवलेंथ आर सेम और नॉट. एंड इफ टू वेव्स हैव सेम वेवलेंथ देन दे आर नोन एज कॉल्ड एज मोनोक्रोमेटिक. मोनोक्रोमेटिक मतलब सेम कलर. इन लाइट ईच कलर रिप्रेजेंट अ वेवलेंथ. नाउ द सेकंड कंसेप्ट इज फ्रीक्वेंसी. वट इज फ्रीक्वेंसी? इफ आई वॉन्ट टू मेजर द वेवलेंथ ऑफ दिस वेव ऑन एक्स एक्सेस, क्या रहेगा मेरा? डिस्टेंस रहेगा मेरा, बराबर है. दब जाके मैं इसका वेवलेंथ मेजर कर सकता हूँ. आई नीड टू मेजर व्हाट इज द सेपरेशन बिटवीन दिस पॉइंट एंड दिस पॉइंट. तो वो डिस्टेंस में रहेगा. सो एक्स एक्सिस पे मेरा क्या चाहिए? डिस्टेंस चाहिए. सो ट्रैवल कितने डिस्टेंस तक ट्रैवल कर रही है? यहाँ पे पॉइंट ए है, यहाँ पे पॉइंट बी है. सो दिस पॉइंट ए विल बी एट सम प्लेस, दिस पॉइंट बी विल बी एट सम अनदर प्लेस.
right? So on x-axis, I have distance. Now, what if I represent a wave, something like this, and instead of distance, if I have time on x-axis, can I measure a wavelength? अभी देखो मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे, सपोज कि मेरे पास एक वेव है, आ रही है मेरे पास, मैंने एक हाथ रखा है यहाँ पे, तो हाथ में आएंगी, पास होंगी, हाथ से दूसरा वेव आएगा, पास होगा, वो कंटिन्यूअसली मेरे हाथ से, हाथ के पास से पास हो रही है, सो विथ टाइम चेंज हो रहा है मेरा, राइट? हाथ के पास जो कुछ वाइब्रेशन होंगे वो विथ टाइम चेंज हो रहा है, अगर हाथ का पोजिशन फिक्स रखा मैंने तो, राइट? सो दैट्स व्हाट आई हैव रिप्रेजेंटेड इन दिस सेकंड फिगर. इन फर्स्ट फिगर व्हाट आई एम डूइंग, आई एम जस्ट, एक वेव है मेरी और मैं मेरे हाथ को चेंज कर रहा हूँ एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, तो वहां पे वाइब्रेशन चेंज होते रहेंगे, राइट? सो दैट्स हाउ आई रिप्रेजेंटेड डिस्टेंस ओवर हियर. सो इन सेकंड केस कैन आई मेजर द वेवलेंथ? नो आई कैन नॉट, बिकॉज ऑन एक्स एक्सिस आई हैव टाइम. अगर मैं इसमें से इस पॉइंट और इस पॉइंट में का डिफरेंस अगर मैंने मेजर किया तो क्या मिलेगा मुझे? यहाँ पे रहेगा 0 सेकंड फ्रीक्वेंसी, 0 सेकंड, जस्ट अ मिनट, यहाँ पे 0 सेकंड रहेगा और यहाँ पे रहेगा लेट से 0.3 सेकंड. तो मुझे क्या मिल रहा है डिफरेंस? टाइम का डिफरेंस मिल रहा है, राइट? सो इफ आई रिप्रेजेंट द वेव ऑन अ टाइम एक्सिस देन आई विल नॉट गेट वेवलेंथ. बट व्हाट हाउएवर व्हाट आई कैन काउंट कि ये जो वेव है वो कंटिन्यूअसली पास हो रही है. तो 1 सेकंड में यहां तक 1 सेकंड आ गया, लेट से यहाँ पे 1 सेकंड आ गया, तो 1 सेकंड में कितने साइकल्स मेरे पास हुए हैं, दैट आई कैन मेजर. साइकिल का मतलब क्या है? दो एडजेसेंट आइडेंटिकल पॉइंट को हम साइकिल बोलते हैं. तो बेसिकली साइकिल यहाँ पे कहां से कहां तक होगा बता सकता है कोई? लेट मी राइट ए बी सी डी. तो साइकिल कहां से कहां तक होगा बताओ? ए से बी तक साइकिल होगा, बी से सी तक साइकिल होगा, ए से सी तक साइकिल होगा, कहां से कहां तक एक साइकिल होगा? ए टू सी तक. तो बेसिकली इसको बोलते हैं 1 साइकिल. तो 1 सेकंड में ऐसे कितने साइकिल पास हुए हैं उसको हम बोलेंगे फ्रीक्वेंसी. सो हाउ मेनी साइकिल हैज बीन पास इन 1 सेकंड इज नोन एज फ्रीक्वेंसी. तो यहाँ पे इस वेव का फ्रीक्वेंसी कितना होगा कोई बता सकता है? यहाँ पे ये फर्स्ट साइकिल हो गया मेरा, दिस इज सेकंड साइकिल, दिस विल बी थर्ड साइकिल, और ये कितना हो गया? फोर्थ साइकिल का पूरा साइकिल हो गया है क्या? नहीं, हाफ साइकिल हो गया है. तो ये फोर्थ का हाफ है, तो कितना हो गया? 3.5. 3.5 साइकिल 1 सेकंड में पास हो गए मेरे. तो इसका फ्रीक्वेंसी कितना होगा? 4, उसका यूनिट होगा हर्ट्ज. तो फ्रीक्वेंसी इज बेसिकली नंबर ऑफ साइकिल इन 1 सेकंड, राइट? अभी इफ आई टेक 1 आवर फ्रीक्वेंसी, दिस इज नोन एज टाइम पीरियड. का मतलब क्या है कि एक वेवलेंथ एक साइकिल के लिए कितना टाइम लग रहा है. तो बेसिकली दैट विल गिव मी यहां से लेके यहां तक कितने टाइम में मेरी वेवलेंथ मेरी वेव को कितना टाइम लगता है पास होने के लिए, यहां से लेके यहां तक पास होने के लिए कितना टाइम लग रहा है, दैट इज गिवन बाय पीरियड. तो पीरियड इज 1 आवर फ्रीक्वेंसी. ओके, ये तीनों चीजें समझ में आ गई आपको? यस सर. तो वी हैव डिस्कस वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी को रिप्रेजेंट करते हैं न्यू से एंड पीरियड को रिप्रेजेंट करते हैं टाउ से, राइट? नाउ इफ आई वांट टू फाइंड आउट व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ लाइट वी, इट इज गिवन बाय न्यू लैम्डा, बराबर है? यस सर. ओके, नाउ दैट क्वेश्चन, सपोज कि मेरे पास एक वेव मैंने यहाँ पे इंसिडेंट किए, वेव इंसिडेंट किया एंड इट वेंट इनटू वाटर, यहाँ पे एयर है. तो आपको पता है अगर मीडियम चेंज करेंगे तो मेरा वेलोसिटी क्या होगा? माय वेलोसिटी विल चेंज बिकॉज द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंजेस एंड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज गिवन बाय म्यू बाय वेलोसिटी ऑफ लाइट
in vacuum divided by velocity of light in that particular medium. So ये आपका refractive index का formula है. We will be discussing about that in the later. So यहाँ पे velocity, suppose air में है तो मेरा velocity रहेगा c, और इस medium में जाने के बाद मेरा velocity कम हो जाएगा, and the velocity is let's say v. And you also know that velocity of light is always greater than the velocity of light in another medium. So यहाँ पे velocity change हो गया है, right? In air the velocity was nu and lambda, but when the light traveled inside me water, the velocity v will be given by nu prime lambda prime. So yahan pe basically is velocity change karne ke liye mujhe ya to meri frequency change karni padegi ya wavelength change karna padega, dono mein se koi to ek cheez change karni padegi mujhe. You agree? Yes. क्योंकि v का वैल्यू चेंज करना है तो मुझे आइदर फ्रीक्वेंसी चेंज करनी पड़ेगी या वेवलेंथ चेंज करनी पड़ेगी. क्या चेंज होगा? वेवलेंथ चेंज होगा या फ्रीक्वेंसी चेंज होगा? क्या चेंज होगा? वेवलेंथ. ओके, वेवलेंथ चेंज होगा. क्यों वेवलेंथ ही क्यों चेंज होगा, फ्रीक्वेंसी क्यों चेंज नहीं होंगे? बेसिक रीजन इज दैट the energy E is given by Planck constant multiplied by frequency, right? H nu. और अगर यहां पे air में से light wave जब water में जाएंगी और अगर frequency change हो गया तो क्या change हो जाएगा light का? Energy. एनर्जी चेंज हो जाएगा. और लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी क्या बोलता है आपको? एनर्जी नॉट क्रिएटेड नॉर डिस्ट्रॉयड, इट कैन बी कन्वर्टेड फ्रॉम वन फॉर्म ऑफ एनर्जी टू अनदर फॉर्म ऑफ एनर्जी. अगर यहाँ पे एनर्जी अगर चेंज हो गया है तो बाकी का एनर्जी गया कहाँ पे? राइट. सो लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी को वायलेट करेगा, इसलिए यहाँ पे आपका फ्रीक्वेंसी चेंज कभी नहीं होगा, सिर्फ आपका क्या होगा वेवलेंथ चेंज होगा. सो जस्ट लाइक somebody has said, आपके नाम नहीं पता है मुझे, जस्ट लाइक somebody has said कि फ्रीक्वेंसी डिपेंड्स ऑन सोर्स, सो यू कैन से दिस पर्टिकुलर थिंग, यू कैन रिमेंबर दिस पर्टिकुलर थिंग कि सोर्स अगर मैं चेंज करूंगा तभी मेरा फ्रीक्वेंसी चेंज होगा, अदरवाइज मेरा फ्रीक्वेंसी कभी चेंज नहीं हो सकता है. बिकॉज फ्रीक्वेंसी अगर चेंज हो गई मेरी तो लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी वायलेट हो जाएगा. सो व्हेन लाइट ट्रेवल फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर मीडियम इट्स डैश डैश चेंजेस, क्या चेंज होता है? वेवलेंथ. फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होता है, वेवलेंथ चेंज होता है. करेक्ट. उसका रीजन क्या है? इन ऑर्डर टू फॉलो द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, वो सबसे बेसिक लॉ है लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. क्विकली जस्ट लेट मी explain what is geometry, what we are going to do in geometrical optics. At the beginning of the lecture I said that light is represented by a ray which travels in a straight line direction. Barabar hai kya? Ray always travels in a straight line direction. Yes sir. Agar ye true hai to fir yahan pe kya ho raha hai? It's a half truth, it's not complete truth. Suppose yahan pe mera yahan pe water hai and I have over here air, and I incident a ray on this particular water, and when this ray enters the water it goes in this particular direction. So ye straight line mein gaya hai kya? Dekho to the straight line would have been this dotted line, isn't it? So what had changed? It had changed its direction. Magar kab change kiya usne direction? जब मीडियम चेंज हुआ तब, जब तक मीडियम चेंज नहीं हो रहा था तब तक वो कैसे ट्रैवल कर रहा था? स्ट्रेट लाइन. फिर से मीडियम चेंज होने के बाद फिर से वो कैसे ट्रैवल कर रहा है? स्ट्रेट लाइन में. तो ये पूरा सत्य है क्या? नहीं, इट्स अ हाफ ट्रूथ. सो रेट विच ट्रेवल्स इन अ स्ट्रेट लाइन डायरेक्शन अनलेस it
चेंजेस मीडियम, अगर मीडियम चेंज कर दिया तो वो वहां पे डायरेक्शन चेंज कर देगा. नाउ सपोज सेम एग्जांपल, यहाँ पे मिरर है एंड आई इंसिडेंटल रे समथिंग लाइक दिस ओवर हियर एंड द रे विल गो समथिंग लाइक दिस, इट विल गेट रिफ्लेक्टेड. आपने देखा है ना पानी से लाइट रिफ्लेक्ट होके आपके तरफ आता है. ड्राइविंग करते वक्त आप मिरर में देखते हो तो पीछे का आपको कैसे दिखता है, बिकॉज ऑफ रिफ्लेक्शन. तो यहाँ पे भी देखो इसने क्या कर दिया है, डायरेक्शन चेंज कर दिया है. जब तक वो मिरर पे आ रहा था तब तक वो स्ट्रेट लाइन में आ रहा था, मिरर पे गिरने के बाद उसने डायरेक्शन चेंज कर दिया, फिर से स्ट्रेट लाइन डायरेक्शन में जाने लगा. तो पहली बार कब वो लाइन डायरेक्शन चेंज करेगा, जब मीडियम चेंज होगा तब. एंड दूसरी बार व्हेन इंसिडेंट ऑन ऑब्जेक्ट. इन दो चीजों के सिवा वो कभी अपनी डायरेक्शन चेंज नहीं करेगा. लाइक जो रे है, रे विल ऑलवेज ट्रेवल इन अ स्ट्रेट लाइन डायरेक्शन अनलेस इट इज चेंजिंग अ मीडियम और इट इज गेटिंग रिफ्लेक्टेड फ्रॉम सम ऑब्जेक्ट. गॉट इट? यस सर. ओके. नाउ द ब्रांच ऑफ फिजिक्स व्हिच अज्यूम्स that light travels in a straight line direction, there are many occasions where light does not follow this particular thing. That's why I am using assume travels in a straight line direction and can be represented as ray is called as geometrical optics. तो जब भी आप लाइट को रे के फॉर्म में अज्यूम करेंगे एंड यू डू व्हाट एवर यू वांट टू डू विद दैट पर्टिकुलर लाइट, जो कुछ आप करेंगे ऑप्टिक्स, उस ऑप्टिक्स को आप क्या बोलेंगे, ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स बोल. सो इन ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स वी कंसीडर लाइट एज अ रे. गॉट इट? ओके. एंड यूजिंग दिस व्हाट वी डू, वी कैन हैव डेवलप and understand optical devices. इसकी क्या जरूरत है ऑप्टिकल डिवाइसेस की, क्यों अंडरस्टैंड करना है, क्यों डेवलप करना है इसको. हम हर रोज थोड़ी यूज करते हैं ऑप्टिकल डिवाइसेस. सो व्हाट आर द ऑप्टिकल डिवाइसेस, कैन यू नेम सम ऑफ द ऑप्टिकल डिवाइसेस दैट यू यूज इन योर डे टू डे लाइफ? लेंस, आपका चश्मा, स्पेक्स. अगर किसी के आंखें खराब है तो आप चश्मा यूज करते हो. लेंस, लेंस डे टू डे लाइफ में यूज नहीं करते मगर चश्मे में भी लेंस ही होता है बेसिकली. लेंस, माइक्रोस्कोप. लेंस, माइक्रोस्कोप वो भी हम डे टू डे लाइफ में नहीं यूज करते बट दैट्स आल्सो अ ज्योमेट्रिकल ऑप्टिकल ऑप्टिकल डिवाइस. और स्ट्रीट लाइट्स. स्ट्रीट लाइट्स, तो स्ट्रीट लाइट वो लाइट सोर्स है मगर उसके अगर आप उसको फोकसिंग करने के लिए या कुछ करने के लिए यूज करेंगे तो लेट्स से कि फोकसिंग डिवाइसेस. किसी के पास कार है, बाइक है? यस सर. तो बाइक में आपके जो लैंप होता है, हेड लैंप होता है, वो नॉर्मल लैंप, नॉर्मल एक बल्ब लगा दिया है और उसके आगे कांच लगा दिया है, ऐसा कुछ है क्या? यस सर. ऐसा नहीं है. आप उसको जाके देखिए, आपके बाइक को जाके देखिए, जो लाइट लगा है उसके पीछे का जो सरफेस है उसको देखिए, उसको स्पेशली डिजाइन किया होता है, उसका शेप बहुत अलग तरीके से डिजाइन किया होता है, सो दैट ऑल द लाइट विल बी गोइंग इन फ्रंट डायरेक्शन and it will illuminate the street properly. Okay, so aapki bike and car ke headlight in day to day life mein use kar rahe hai aap, wahan pe sirf light nahi, uska jo piche wala jo area hota hai, light nikal do to jo kuch baki hai usko specially design kiya hua hai.
So all these things are optical devices that you use in day-to-day life. If you are going to be a researcher, in your research life, you will be using something like spectrometer. You will be using some high resolution microscope. And etc. Now, tell me one thing. What is the basic component of all these devices? सबसे बेसिक कौन सा कंपोनेंट रहेगा यहाँ पे? इस डिवाइसेस में सबसे बेसिक डिवाइस कौन सा होगा? लेंस. लेंस. तो लेंस जो है वो सबसे बेसिक डिवाइस है. सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू इन द नेक्स्ट लेक्चर, वी आर गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम लेंस. लेंस से भी पहले हम सम लॉज, लेंस का वर्किंग समझने के लिए सम बेसिक लॉज है वो हम समझेंगे. कौन से बेसिक लॉज हो सकते हैं लेंस का ये वर्किंग समझने के लिए? यहाँ पे देखो, रिफ्रैक्शन. एग्जैक्टली. तो सपोज कि मेरे पास यहाँ पे एक लेंस है, इस पे मैंने लाइट डाला तो क्या होगा? लाइट इसके अंदर से जाएगा और थोड़ा सा लाइट हो सकता है कि रिफ्लेक्ट भी हो जाए. तो बेसिकली यहाँ पे दो चीजें हो रही है. एक क्या हो रहा है? एक हो रहा है रिफ्लेक्शन और दूसरा हो रहा है रिफ्रैक्शन. रिफ्रैक्शन. सो वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन एंड लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन. ओके. एंड देन वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट डिफरेंट टाइप ऑफ लेंसेस एंड हाउ दीज लेंसेस वर्क. आपको कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं है. इट्स वेरी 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 सिंपल थिंग एंड दैट्स व्हाट वी आर गोइंग टू डू इन द नेक्स्ट लेक्चर.